طیبہ میرا نہیں خیال کہ انسان کوئی اچھا کرے یا برا خود وہ سمجھ سے واقف نہ ہو چاہے وہ پوری دنیا کے سامنے پرٹینڈ کر لے بظاہر خود اسے اپنے اچھے یا برے عمل کا معلوم ہوتا ہے مجھے نہیں پتا آپ پلیز بتائیں مجھ سے کیا کوتاہی ہوئی ہے جو اتنا گندا بیہیو کر رہے ہیں آپ مجھ سے طیبہ تمہیں معلوم ہونا چاہیے اس وقت میں گھر میں ہوں اور گھر میں آفس ورکرز کی کالز پک نہیں کرتا پتہ نہیں کب جان چھوٹے گی اس مکار عورت سے میرے اور سعادت کے پیچھے ہی پڑ گئی ہے ہاتھ دھو کے ایک مشورہ دوں تجھے کہ تیری جان ہی چھوٹ جائے اس وطن سے ہے بتا بتا کیا میرے پاس ایک بابا ہے اس کے پاس ہر مسئلے کا حل ہے 15 دن کے اندر اندر تیری جان چھوٹ جائے اور بتاؤ حسن آج کا دن کیسا رہا کوئی مشکل تو نہیں آئی ساری سمجھ میں آ گئی نا کام نہیں شیزا میڈم ایسی کوئی مشکل تو نہیں ہوئی مگر بات دراصل یہ ہے کہ میں نے یہ کام کبھی کیا نہیں ہے مگر اس کے باوجود آپ نے اتنی اچھی سیلری اور ڈیزگنیشن مجھے آفر کری ہے میں اس کے لیے آپ کا بہت مشکور ہوں مجھے تجربہ ہے میں لوگوں کی پہچان رکھتی ہوں کون کیا کتنے اچھے طریقے سے کام کر سکتا ہے مجھے پتا ہوتا ہے اور مجھے تم پر بھی مکمل یقین ہے کہ تم اپنے کام کو اچھی طرح سے سنبھال لو گے تھینک یو سو مچ کہ آپ مجھ پہ اتنا بھروسہ کر رہی ہیں مگر مجھے نہیں لگتا کہ اتنی جلدی میں اتنا سب کچھ ڈیزرو کرتا ہوں حسن پھر وہی باتیں میں اپنے فیصلوں میں پورا اعتماد ہوتی ہوں اور مجھے پتا ہوتا ہے کہ جو میں نے فیصلہ کیا وہ درست ہے اور تمہارے معاملے میں بھی کچھ ایسا ہی ہے میرا مکمل یقین ہے یہ میرے ہسبینڈ تھے بہت بزی رہتے ہیں صرف اسی لیے ملاقات نہیں ہو سکی کیونکہ یہ گھر میں ہوتے ہی نہیں ہیں جی میری بھی کبھی ملاقات نہیں ہوئی آپ ابھی بھی ناراض ہیں میں جانتی ہوں کہ میں نے بہت بدتمیزی کی ہے کل رات بس رہنے دو طیبہ میں ہوتی کون ہوں تم سے ناراض ہونے والی کیا لگتی ہوں تمہاری میں کیسی باتیں کر رہی ہیں ماں آپ ہی تو ہیں میری ماں ایسی بات کر کے آپ نے مجھے غیر کر دیا بچوں سے غلطیاں ہو جاتی ہیں تو ماں باپ کا فرض بنتا ہے کہ انہیں درگزر کر دیں بس تم شاید بھول گئی ہو طیبہ کہ میں نے تمہاری غلطیوں پر کتنی دفعہ پردہ ڈالا کتنی دفعہ انہیں درگزر کیا ہے میں جانتی ہوں مجھے سب یاد ہے اس لیے کہہ رہی ہوں کہ بس آخری بار مجھے معاف کر دیں سوری اماں اچھا چلو ٹھیک ہے تم جاؤ جلدی سے جا کر تیار ہو جاؤ کہیں دیر نہ ہو جائے آفس سے پھر فون آنے شروع ہو جائیں گے جی جی اچھا جاؤ چلاک اور مکار عورت نے میرا جینا حرام کر دیا ہے اس ٹائم سے کیسے پیچھا چھوڑا ارے ہاں رشیدہ ٹھیک کہہ رہی تھی میں تو بھول ہی گئی اس کے بابا کے پاس پریشانی کا حل موجود ہے سدرو تیرے دن اس گھر میں پورے ہو گئے تو نے جتنا ستانا تھا نا مجھے بہت ستا لیا اب دیکھتی ہوں تجھے میرے سعادت کو میری طرف سے پسند کر رہی ہے دو گھڑی مجھے میرے سعادت کے پاس بھی نہیں بیٹھنے دیتی اب تجھے بتائے گی نبو کرتی کیا ہے Thank you.
शिजा, कौन था वो लड़का? कौन लड़का, किसकी बात कर रहे हैं आप? शिजा वही जो तुम्हारे साथ बैठा हुआ था। अच्छा हसन, लेकिन आप क्यों पूछ रहे हैं? क्या मतलब क्यों पूछा शिजा? हस्बैंड हूं तुम्हारा और मैं कुछ भी पूछ सकता हूं। हस्बैंड का दर्जा मिजाजी खुदा का होता है, समझी तुम? इजाज़ में आपसे पहले भी कह चुकी कि आप मुझसे कोई सवाल ना पूछो, और ये बात आप मुझसे किस हैसियत से पूछ रहे हैं? शिजा बेगम, तुम्हारा हस्बैंड और तुम्हारे बेटे का बाप होने की हैसियत से शिजा मैंने जितना पूछा है, मुझे उस बात का जवाब दो कि हु इज ही। ओके, अगर आप इतना इंसिस्ट कर ही रहे हैं तो बता देते। उसे मैंने अपना मैनेजर रखा। क्या तुमने उसे अपना मैनेजर रखा है बिना मुझसे पूछे? और शिजा तुम्हें क्या ऐसे मैनेजर की जरूरत पड़ गई? और मैनेजर रखा भी तो एक कम उम्र और नौजवान लड़का। वाह शिजा, इस स्ट्रेंज। इजाज़ आप कहना क्या चाह रहे हैं? मैं इस वक्त कोई तमाशा क्रिएट करने के मूड में नहीं, और ना ही मैं अपनी किसी एक्टिविटी के जवाब दे हूं आपको। बेहतर यही होगा कि आप अपने बिजनेस और काम की तरफ तवज्जो दें, और एक अरसे से जैसा हमारा ताल्लुक चल रहा है उसे चलने दें। शिजा बेगम, यू आर अ मेंटली सिक वूमन। आखिर तुम इस किस्म की हरकतें करती क्यों हो? ए, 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 क्या हो गया? पागल हो गई है क्या? तुम्हारे साथ मसला क्या है? हाँ, क्या प्रॉब्लम है तुम्हारे साथ? हर वक्त क्यों मेरा काम खराब करने में लगी रहती हो? कुछ बताएगी भी कि हुआ क्या है? कैसे ही बकबक करती जाएगी? अगर तुम्हें खाने पीने का इतना ही शौक है तो खुद क्यों नहीं बना लेती हो? मैंने इतने प्यार से खाना बनाया था चाइनीज सादत के लिए, और तुम सारा का सारा खा गई। ओह, तो कौन सी कयामत आ गई? खाने की चीज थी, खा ली। शर्म नाम की चीज तुम्हारे अंदर है ही नहीं, कितनी डिटाई से तुम ये बोल रही हो। मैंने कहा खाने की चीज थी, खा ली, उस पे सादत का नाम नहीं लिखा था। ये भी मेरा ही घर है, किसी और का घर नहीं है। तुमसे ना, तुमसे तो बात करना बिल्कुल ही बेकार है। तुम एक बदतमीज औरत हो। तुम तो जैसे बहुत ही समझदार हो। तुम्हें मैं बताती हूँ मैं कितनी बदतमीज हूँ, अब तुझे बताऊंगी। ये नब्बो तुझे बताएगी कि कितनी बदतमीज हूँ मैं। सलाम अलैकुम। तो क्या हो रहा है भाई? कुछ नहीं, बैठे बैठे मैगजीन पढ़ रही थी। ये शॉपर में क्या लेकर आए हो? इसमें, इसमें तुम्हारे लिए चूड़ियां हैं। तुम्हें चूड़ियां बहुत पसंद हैं? बहुत पसंद है। मैं अपनी मानू को ये चूड़ियां अपने हाथों से पहनाऊं। दिन हो गए ना मान, हम ना तो सुकून से साथ बैठ सके ना बात कर सके। लेकिन क्योंकि अब अल्लाह के हुक्म से सब कुछ ठीक हो गया है, तो मैं अपनी मान और के लिए हर हफ्ते तोहफे लेकर आऊं। तुम्हें अच्छी लगी चूड़ी? बहुत अच्छी है। नाम क्या है? पापा जी, कल सिद्रा। अच्छा, सौतन का मामला है?
तंग कर रखा है तुझको। हाँ बाबा जी, वो मेरी सौतन है, उसका नाम सिद्र है। वैसे आपको कैसे पता चला बाबा जी? नादान, हम ऐसे ही तो यहाँ नहीं बैठे, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है इस मुकाम को हासिल करने के लिए। बंगाली बाबा, बाबा कुछ ऐसा कर दो कि वो सिद्रा डायन मेरे घर से खुद ही चली जाए, मेरे मियाँ का पीछा छोड़ दे। सब हो जाएगा, सब हो जाएगा, लेकिन थोड़ा खर्चा करना पड़ेगा। कर सकती है? खर्चा? हाँ कर दूंगी। वैसे अंदाजन कितना खर्चा हो जाएगा? काली मुर्गी, काली सिलाई, सिद्रा तेरी शामत आई। ज्यादा खर्चा नहीं है, बस 5,000 और एक काली मुर्गी। अगली जुमेरात आ जाना, काम हो जाएगा तेरा। हाँ हाँ ठीक है। और हाँ, उस लड़की को भी साथ ले आना तो बहुत अच्छा होगा। बंगाली? नहीं नहीं बाबा, मैं उस चुड़ैल को साथ नहीं ला सकती, मसला हो जाएगा ना, मेरे मियाँ को पता चल जाएगा। बंगाली? चल हो जाएगा तेरा काम। दुनिया तुम तीनों ने 5,000 और एक काली मुर्गी ले आना। जाओ शाबाश। ठीक है बाबा। बंगाली? हेलो देवा, कहाँ हो तुम? क्या तुम ऑफिस से निकल गई हो? जी मैं ऑफिस से निकल गई, बस आधे रास्ते में हूँ। अच्छा तुम एक काम करो, तुम्हें करीबी कोई मॉल नजर आए तो वहाँ फौरन उतर के वहाँ जाके बैठो और मॉल में कॉफी का ऑर्डर दो, मैं आ रहा हूँ। क्यों, सब खैरियत है ना? कोई मसला हुआ है क्या? यार तैयबा, तुम इतने सवाल करती रहोगी, कोई मसला है क्या? क्या तुम्हें घर जल्दी जाना है? अरे नहीं डियर, आज आपके साथ डिनर करने का मूड है। आप भी ना तो ऐसे बोल देते, आपने तो मेरी सांस ही रोक दी, डरा दिया मुझे कसम से। अच्छा अच्छा ज्यादा बातें मत करो, मैं जैसा कह रहा हूँ वैसा करो, बस फौरन उतर जाओ और मैं भी ऑफिस से निकल लूँ। जैसा आपका हुक्म। अल्लाह हाफिज। हेलो, या मेरी गाड़ी लगवाइएगा। या ओके थैंक यू। तैयबा आज तुमने बहुत देर कर दी आने में, बेटा इतनी रात को मत आया करो ऑफिस से। क्या मतलब है अम्मा कि मैं इतनी रात को आई हूँ? मैं सुबह नौकरी पे जाती हूँ, आते आते तो देर हो ही जाती है ना, और आप मुझे नसीहतें करना कब बंद करेंगी? अरे मैं तुम्हारे भले के लिए कह रही हूँ, कोई तुम्हें बातें थोड़ी सुना रही हूँ। अम्मा शायद आप भूल गई कि आपका बेटा मुझे छोड़ चुका है, अब मैं आपकी बहू नहीं हूँ, और आप बातें सुनाए या ना सुनाए मुझे अब कोई फर्क नहीं पड़ता। कैसी बातें कर रही है तैयबा, ये तुझे क्या हो गया है? तुझे बहू कम बेटी ज्यादा समझा है मैंने? अगर आप मुझे बेटी समझती है ना तो ये नसीहतें करना बंद कर दे और बेजा रोक टोक भी बंद कर दे। बच्ची नहीं हूँ मैं, अब अपना अच्छा बुरा सब जानती हूँ मैं। बस कर दे,
बस कर दे, माफ कर दे मुझे। गलती हो गई मुझसे जो तुझे मैंने दो बातें सुना दी तो। अरे मैं तो तेरे भले के लिए कह रही हूं, तेरी शान में अगर कोई गुस्ताखी हो गई है ना तो माफ कर दे मुझे। मैंने कितनी बार कहा है कि मेरी चीजों को हाथ मत लगाया करें। क्या हुआ सादत? मैंने ड्रॉ में 10,000 रुपए रखे थे लेकिन अब जब मैंने देखे हैं तो पूरे नहीं है। अपनी इस लाडली से पूछो जिसे फैशन करने के लिए हमेशा पैसों की जरूरत होती है। कैसी बातें कर रही हो तुम? सादत आप अच्छी तरह से जानते हैं कि आपकी किसी भी चीज को मैं आपसे पूछे बगैर हाथ नहीं लगाती हूँ। तो तुम्हारा क्या मतलब है? पैसे मैंने चुराए हैं, मुझ पे इल्जाम लगा रही हो? Well, हम तीनों के अलावा इस घर में और कोई रहता कौन है? ए बीबी, खबरदार जो मुझ पे इल्जाम लगाया, तुम्हारे हलक से जुबान खींच लूंगी मैं। खामोश, खामोश हो तुम दोनों। मुझे वो पैसे हर हाल में चाहिए क्योंकि मैंने अपने दोस्त को वापस करने थे। तुम दोनों में से जिसने भी उठाए मुझे नहीं, मुझे वो पैसे अपनी जगह पर वापस चाहिए वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। देख लिया, नाश्ता किए बगैर चले गए वो। हर वक्त तमाशा खड़ा कर देती है, पैसे चुरा लिया और मुझ पे इल्जाम लगा रही है। मेरा नाश्ता हराम कर दिया, जहरीली औरत। शीजा बेबी जल्दी आए, मानुर बेबी बेहोश हो गई है। क्या हो गया आपको? उठे मानुर बेबी, शीजा बेबी, मानुर क्या हुआ मानुर को? उठे, उठो मानुर, मान उठाओ से हॉस्पिटल लेके चलो। नभो, ये सब क्या हो रहा है? क्या तमाशा है ये? कौन है ये सब क्या हो रहा है? चुप हो जाओ, देखने नहीं बाबा धुआं दे रहे हैं। बाबा कौन? बाबा कैसा धुआं? तुम देखने नहीं हो कि खांस खांस के मेरी हालत खराब हो रही है? बंद करो ये तमाशा। अरे बाबा के कामों में मुदाखलत मत करो। ठीक है, करती रहो तुम ये ड्रामेबाजी। सादत आज है ना तो उन्हें मैं बताती हूँ सब। पागल। हाँ हसन, हसन तुम फौरन हॉस्पिटल पहुंचो, मानूर बेहोश होकर गिर गई है। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल वही सही। ठीक है ठीक है, ओके। डॉक्टर कैसी है मेरी मानूर और मेरा बच्चा? दरअसल मानूर तो बिल्कुल ठीक है लेकिन बच्चे को हम नहीं बचा सके। बेगम साहब ये कोई देख के गया है? कौन देख कर गया है? नाम नहीं बताया उसने? नहीं, नाम तो नहीं पूछा।
अच्छा ठीक है तुम जाओ। कौन देकर गया होगा, क्या है इसमें?